Series number 4 असम राइफल्स। एक्चुअली असम राइफल्स 1835 में पारामाउंट हुई है और ये पारामिलिट्री फोर्स है, इंडियाज़ ओल्डेस्ट पारामिलिट्री फोर्स। एंड असम राइफल्स हैज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कंट्रोल द इंसर्जेंसीज and security of the border area and maintaining law and order। असम राइफल्स बहुत पुरानी रेजिमेंट है और ये पारामिलिट्री, जैसे कि मैंने कहा, पारामिलिट्री फोर्स है और रिसेंटली ये इंडो म्यांमार बॉर्डर पर इनलीड है। ख़ास करके असम राइफल्स को नॉर्थ ईस्ट रीजन में दिया जाता है और असम राइफल्स मतलब 100% सिक्योरिटी। इंडियन आर्मी को एक एडिशनल हेल्प करने के लिए ऑलवेज दिस काइंड ऑफ प्लेटून्स प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल टू कीप इंसर्जेंसीज टारगेट, to do the operations of terrorism. So all these things maintain the hard discipline of the army and also safeguard the army for the future use.